के हो ना तो वो बहुत जल्दी जल्दी खाते हैं। हाँ, ये सिर्फ घास है, घास, और माशाल्लाह बहुत जल्दी जल्दी खाते हैं। ये भूखे है ना इसलिए। जब दोपहर को हम ज़्यादा पत्ते नहीं उसको डालेंगे ना बकरियों को, तो फिर इसका ये फ़ायदा होता है ना, तो ये इस टाइम पर बहुत ज़्यादा खाते हैं।